अरे जिशा, क्या हुआ? I'm having a severe headache. सीवियर हेडेक का मतलब होता है बहुत तेज सर दर्द। हैव यू टेकन एनी मेडिसिन? नहीं, not yet. मेरे पास एक टैबलेट है, उसको अगर हम swallow करते हैं तो यू विल गेट रिलीफ जस्ट इन 10 मिनट्स। But I'll prefer syrup instead. ओ कम ऑन जिशा, यू आर अ ग्रोन अप गर्ल। टैबलेट को आप इजीली swallow कर सकते हो। swallow करने का मतलब होता है लिक्विड की हेल्प से उसको गटकना। Okay, I'll try.